जब यह लड़का पहाड़ों में घूम रहा था तभी उसे एक बड़े पत्थर में कुछ अजीब दिखा। उसने जब उसे बाहर निकाला तो वह एक बड़े जानवर का दांत था। यह देखते ही लड़का चौंक गया और बाकी के वहाँ पत्थरों को तोड़कर उनके अंदर देखने लगा। जैसे ही उसने इस पहले पत्थर को तोड़ा तो उसके अंदर से कुछ नहीं बल्कि खाली था। लड़का निराश होकर जाने ही वाला था कि तभी उसे एक और पत्थर मिला और जब उसने उसे तोड़ा तो उसके अंदर से भी सेम पत्थर निकला। अब उसे लगा यह भी उसी के जैसा बेकार। पहले एक माँ खुद भूखी सो जाती है जब घर में खाना नहीं होता, पर क्या आप उस प्यारी सी माँ के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब भी नहीं कर सकते? और पत्थर दिल वाले कृपया वीडियो यही रोक दे। साथ ही अपनी भोली सी माँ के लिए ये वाला इमोजी जरूर कमेंट कर दें।